हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको 8 से 10 प्रकार के बर्ड दिखाने वाला हूं और कुछ पेट्स भी दिखाने वाला हूं। तो वीडियो पे बने रहिए मेरे साथ। और ये सामने आप जो देख रहे हैं पैरोट, इसे ना समझे, ये पैरोट नहीं है, ये येलो ब्रेस्टेड लॉरीकेट है जो कि रेम्बो लरी आप जानते होंगे। रेम्बो लरी मैंने आपको पहले भी दिखा दिया है। ये येलो ब्रेस्टेड है, इनके सीने के ऊपर येलो कलर होता है, इसलिए इनका नाम येलो ब्रेस्टेड लॉरीकेट रखा गया है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो में। आप देख लीजिए, ये बहुत ही रेयर मिलते हैं और इनका प्राइस भी 70K पेयर है। अगर आप कुनूर बर्ड लेना चाहते हैं तो कुनूर बर्ड इस तरह का आपको मिल जाएगा, छोटा से छोटा, और बड़ा से बड़ा आप लेना चाहते हैं तो भी अवेलेबल हो जाएगा। क्वालिटी आप देख लीजिए सबसे पहले चिक्स की, ये आपको क्वालिटी मिल जाएगा जो आप सामने देख रहे हैं। रेड फैक्टर में भी है और विदाउट रेड फैक्टर में भी चिक्स अवेलेबल है हमारे पास। 8,000, 9,000, 10,000 जिस क्वालिटी का चिक्स होता है उसका पेयर उस तरह से प्राइस उस तरह का आपको मिल जाएगा। येलो फैक्टर में, रेड फैक्टर में अगर आप जाते हैं तो प्राइस थोड़ा सा हाई पड़ेगा, और जो येलो होता है उसका प्राइस थोड़ा कम होता है। और जांडिया कुनूर भी आपको मिल जाएगा, और ग्रीन चिक कुनूर, सन कुनूर। मैं सन कुनूर का क्वालिटी आपको सबसे पहले दिखा देता हूँ, आप क्वालिटी को ज़रूर देख लें। ये आपके सामने सन कुनूर है जो कि रेड फैक्टर में है, आप देखिए क्वालिटी, और दोनों ही बहुत ही एक्टिव है। आप इनको देख के अंदाज़ा लगा सकते हैं इनकी एक्टिव कितना है ये। और चलिए मैं आपको थोड़ा सा लो बजट में भी दिखा देता हूँ बर्ड। ये है आपका 3000 का पेयर। सामने आप देख सकते हैं, एक चारकोल कलर में और एक वाइट कलर में आपको मिल जाएगा। प्योर वाइट है और एक चारकोल कलर में, दोनों का पेयर है। ये 3000 का आपको पड़ेगा। इस तरह का पेयर हमेशा अवेलेबल रहता है। और ये सामने मैं आपको दिखा देता हूँ कुछ और कॉकटेल्स। ये कॉकटेल आप देख रहे हैं 2500 से लेकर 3000 के बीच में इसका पेयर आपको मिल जाएगा। और पूरा वाइट में अगर पेयर लेंगे दोनों, मतलब 2 पीस पेयर, तो वो 5000 का पड़ेगा। ये सामने मैं आपको फिशर दिखा रहा हूँ, लव बर्ड का फिशर, छोटे छोटे चिक्स हैं जो कि 2000 रुपये के पेयर है। पेयर मतलब 2 पीस आपको मिल जाएगा, मेल और फीमेल। और ये सामने मैं आपको अफ्रीकन ग्रे का बच्चा भी दिखा देता हूँ जो कि बहुत ही कॉस्टली आता है। ये मैं आपको दिखा रहा हूँ। इसका प्राइस मैं अभी यहाँ पर नहीं बता पाऊँगा, आप मुझे कांटेक्ट करेंगे तो वहाँ पे मैं आपको इसका प्राइस भी बता दूँगा। कांटेक्ट करने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरा फेसबुक का लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे आप जाके कांटेक्ट करें, मुझे मैसेज करें अपने नाम और लोकेशन के साथ। वहाँ पे मैं आपको उसका प्राइस भी बता दूँगा, जो कि हमेशा अवेलेबल है सारे बर्ड्स। ये आप जो कुछ मैं स्क्रीन पर दिखा रहा हूँ, लव बर्ड आप जो भी लेना चाहते हैं उसका आप नाम ज़रूर लिख दें। अगर नाम नहीं पता है तो स्क्रीनशॉट लिख के भी मुझे भेज सकते हैं। सिंपल सा वे दिया हुआ है, नीचे आप डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो मेरे फेसबुक का लिंक मिल जाएगा। और चैनल पर नए हैं तो चैनल पर ज़रूर सब्सक्राइब कर ले ताकि आपका मैसेज मुझ तक जल्द से जल्द पहुंच जाए। और ये सामने देख रहे हैं जो रैबिट का बेबी है, ये आपको 400 का पेयर मिल जाएगा, यानी कि 2 पीस बेबी मिल जाएगा 400 का। इतना छोटा नहीं मिलेगा, थोड़ा सा ये बड़ा हो जाएगा उसके बाद ये मिलेगा। ये मैं आपको सैंपल दिखा रहा हूँ, ये अभी मतलब फीड पे है, इसलिए ये अभी सेल के लिए नहीं है। इससे थोड़ा सा बड़े हो जाएंगे तो ये सेल के लिए आ जाएंगे लगभग 30 डेज़ में। हैमस्टर और गिनी पिग भी अवेलेबल है। ये सामने आप गिनी पिग देख रहे हैं, गिनी पिग आपको मिल जाएगा 400 रुपये पेयर भी है, 800 रुपये पेयर भी है। कलर के हिसाब से इनका पेयरिंग किया जाता है। और वाइट रेट लेना चाहते हैं, वाइट रेट, तो वो भी मिल जाएगा। वो लगभग आपको 600 रुपीज़ पेयर पड़ेगा। और हैमस्टर भी आपको 600 रुपीज़ पेयर पड़ेगा। और गिनी पिग का प्राइस थोड़ा सा ज़्यादा हो सकता है इससे, इन दोनों से। तो गिनी पिग मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, क्वालिटी आप देख लीजिए और वीडियो पे बने रहिए क्योंकि बहुत कुछ मैं इस वीडियो में कवर करने वाला हूँ। वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है, इसलिए आप इसको थोड़ा सा पार करके भी देख सकते हैं अपने समय के अनुसार। ये वाइट रेड भी आप देख रहे हैं, ये आपको मिल जाएगा थोड़ा सा कम प्राइस में। वाइट जो कि है थोड़ा सा रेट कम हो जाता है, और कलर के वाला लेंगे तो उसमें रेट ज़्यादा हो जाता है। और क्वालिटी आप सबसे पहले बर्ड्स का देख लीजिए, होम ब्रीड सारे बर्ड्स हैं। इनके चिक्स आपको मिल जाएंगे, ये मदर फादर वगैरह ये सब होते हैं, तो ये आपको नहीं पेरेंट्स नहीं मिलेंगे, इनके चिक्स मिलेंगे। और चिक्स भी सेमी एडल्ट मिल जाएंगे आपको आपके हिसाब से। आप जितना दिन का लेना चाहते हैं आप मुझे बता सकते हैं। बताने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में फेसबुक का लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप मुझे मैसेज करते हैं तो आपको रिप्लाई ज़रूर मिलेगा। अपना लोकेशन और अपना नाम और आपको क्या चाहिए वो ज़रूर लिख के भेज दें, और रिप्लाई थोड़ा सा लेट से मिलेगा, इसलिए 1 वीक तक कम से कम इंतज़ार करें, ज़रूर रिप्लाई मिलेगा। जांडिया कुनूर आपको सामने देख रहे हैं, ये आपको मिल जाएगा, अवेलेबल है ऑल टाइम। प्राइस इसका भी आप मुझसे पूछ सकते हैं मैसेज करके, सारा कुछ का प्राइस, क्योंकि यहाँ पे बताना पॉसिबल नहीं है, प्राइस ऊपर नीचे होते रहता है। और एडवांस पेमेंट ना करें कभी भी। ये सामने आप जो देख रहे हैं गोल्डन फिंच येलो कलर में,
ये आपको मिल जाएगा 3000 का पेयर। और 3000 का पेयर में आपको लव बर्ड भी दिखा देता हूँ जो कि येलो कलर में है, लुटिनो। ये देखिए शानदार क्वालिटी में, कलर आप देख के अंदाज़ लगाइए ये कैसा है, क्योंकि ये अडल्ट हो चुके हैं। 3000 में आपको ये मिल जाएगा। और ये सामने आप देख रहे हैं सस्ता में, अगर कम बजट है आपका तो 500 रुपया 450 रुपया पेयर आपको ये बजरी तोते मिल जाएंगे, जो कि तोते के प्रजाति में सबसे छोटे होते हैं। बजरी तोते ये आपको मिल जाएंगे 450 रुपये से स्टार्टिंग इसका प्राइस है। 400 रुपये में इसके छोटे छोटे चिक्स मिलेंगे। चिक्स भी मैं आपको दिखा देता हूँ। और बहुत ही छोटे लेंगे तो उसका प्राइस थोड़ा ज़्यादा पड़ेगा, जो कि हैंड टेम हो जाते हैं थोड़े मोड़े। इनको भी आप हैंड टेम कर सकते हैं। क्वालिटी आप देख लीजिए, इन्हीं का चिक्स आपको मिलेगा। आप जब भी लेने आते हैं तो आपको खुद ही आना पड़ेगा लेने के लिए, डिलीवरी का कोई ऑप्शन नहीं है। मेरा लोकेशन जमशेदपुर झारखंड टाटा नगर में है, झारखंड में ये है। आपको मिलेगा, आना पड़ेगा आपको खुद ही। ऑनलाइन भेजने का कोई सिस्टम नहीं, इसके लिए रिक्वेस्ट ना करें, क्योंकि हमारे पास कोई भी आदमी नहीं है भेजने के लिए, मैं सक्षम नहीं हूँ। और मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, मुझसे बात कर सकते हैं। मेरा फ़ोन नंबर भी आपको मिल जाएगा। यहाँ पे मैं आपको स्क्रीन पे नहीं दे रहा हूँ। और एडवांस पेमेंट आप ना करें, इस चीज़ को भी ध्यान में रखें। आप मुझे फेसबुक पे मैसेज करते हैं तो आपको रिप्लाई 110% मिलेगा। लेकिन रिप्लाई के लिए आपको अपना नाम, लोकेशन और आपको क्या चाहिए, आपका रिक्वायरमेंट क्या है, आप वहाँ पे ज़रूर मैसेज में भेज दें। डिस्क्रिप्शन में आपको मैसेज करने का ऑप्शन मिलेगा। फेसबुक का लिंक है, इंस्टाग्राम का लिंक है, आप दोनों में से किसी में भी मैसेज कर सकते हैं। क्वालिटी आप देख लीजिए स्क्रीन पे जो चल रहा है, सेम क्वालिटी मिलेगा। और ये आप कॉकटेल का बच्चा थोड़ा सा आपको महंगा मिलेगा, जो कि 3000 का पेयर है। और इसी का बड़ा हो जाता है येलो कलर में, तो वो 2500 का पेयर बन जाता है। क्योंकि छोटा को थोड़ा सा टेम किया जा सकता है, इसलिए इसका प्राइस थोड़ा सा हमेशा हाई रहता है। किसी भी मार्केट से आप ले सकते हैं। प्राइस मैंने आपको बता दिया है इंडियन मार्केट का। और चलिए सबसे लो बजट का बात भी कर लेते हैं। कम बजट में अगर बर्ड लेना चाहते हैं 300-400 में, तो आप ये भी ले सकते हैं। ये फिंच बर्ड है। किसी भी मार्केट में आप लोकल में अगर जाते हैं तो आप पता कीजिए फिंच बर्ड, ये भी ब्रीडिंग करते हैं, अंडा बच्चा ये भी करते हैं। इसको भी लेकर आप स्टार्टिंग करना चाहते हैं तो स्टार्ट कर सकते हैं। कम बजट का ये बर्ड होता है। 300, 400, 500 में आपको हर जगह मिल जाएगा। ऑल ओवर इंडिया ये अवेलेबल है। आप कहीं भी रहते हैं आप वहाँ से ले सकते हैं। इस तरह का देखिए बड़ा होने के बाद ये फिंच बर्ड दिखते हैं। और इनका साइज़ जो आप स्पैरो देखते हैं लोकल में, जो चिड़िया देखते हैं, उनके साइज़ के हिसाब से ही होता है, हल्का सा छोटा ही होता है। और ये कंगनी दाना खाते हैं। बहुत ही छोटे बर्ड है, कम लो कॉस्ट में मेंटेन आप कर सकते हैं। और कॉकटेल बर्ड तो मैंने आपको पहले ही दिखा दिया, ये 3000 का और 2500 का पेयर है। कलर के हिसाब से 200, 400, 500 ऊपर नीचे किसी भी मार्केट में हो सकता है। ये चारकोल कलर भी देख रहे हैं। चारकोल मतलब हल्का ब्लैक टाइप का कलर होता है, तो चारकोल कलर इसका नाम बोला जाता है। वाइट मिल जाएगा, इसका लुटिनो येलो में मिल जाएगा। इसी 3 कलर में ये अवेलेबल होते हैं, चारकोल ब्लैक टाइप में और येलो और वाइट। 3 कलर में ये ज़्यादातर अवेलेबल होते हैं। और कभी कभार मिक्स कलर में भी आपको देखने को ये मिल सकते हैं। छींटदार इन पर मिक्स कलर होता है। ये जैसा कि आप देख रहे हैं, ये जब बड़े होंगे तो इनके बॉडी के ऊपर एक छींट जैसा डिज़ाइन बनकर आएगा। चलिए मैं कुछ डिफरेंट टाइप का बर्ड भी दिखा देता हूँ, लेकिन ये थोड़े से कॉस्टली आपको आएंगे। ये आपको 8000 का पेयर है। ये पाइनएप्पल कुनूर है। और ग्रीन चिक कुनूर भी आपको मिल जाएगा इसमें। एक ग्रीन चिक कुनूर आप देख सकते हैं और पाइनएप्पल कुनूर। ये देखिए सामने बहुत ही शरारती कुनूर आप देख रहे हैं। आप खुद ही देख के अंदाज़ लगा सकते हैं इसको क्वालिटी। ये आपको मिल जाएगा। ये सिंगल पीस 8000 का है। और जो मैंने छोटे बच्चे दिखाए हैं वो पेयर 8000 के थे। परचेज करने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। पाइनएप्पल कुनूर आप सामने देख रहे हैं, ये रेड फैक्टर में है। इसका प्राइस 12000 रुपये पेयर पड़ेगा। और जो कि थोड़े से बड़े हो चुके हैं, और जब छोटे लेंगे तो इसका भी थोड़ा रेट कम हो जाएगा। और ये आप सामने देख लीजिए ग्रीन चिक कुनूर, क्वालिटी आप देख लीजिए सबसे पहले। और साउंड भी इनका सुन लीजिए। इनको बोलते हैं हॉलैंड रैबिट। ये हॉलैंड के इंपोर्ट किए हुए हैं। ये आपको मिल जाएगा 800 का पेयर। इनके कान बहुत ही बड़े बड़े होते हैं और इनका साइज़ भी बहुत बड़ा होता है, लगभग 7 से 8 केजी के ये हो जाते हैं। चलिए मैं आपको लव बर्ड दिखा देता हूँ जल्दी से। ये फिशर लव बर्ड जो कि 2000 रुपये का पेयर है। लव बर्ड में सबसे सस्ता यही आता है, ग्रीन कलर का। जब भी आप लव बर्ड लेंगे वो सबसे आपको सस्ता मिलेगा। और येलो में जाएंगे तो जो कि इसका ज़्यादा डिमांड होता है, तो देखने में भी काफ़ी शानदार दिखता है। तो ये आपको 3000 का पेयर हमारे पास मिल जाएगा।
चैनल पर नया है तो चैनल को जो सब्सक्राइब कर लें, और वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सबका एक बार फिर से धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपने और अपने बर्ड्स का ख्याल रखें। जय हिंद।